ये देखो बच्चों, कार। कार को हिंदी में कार कहते हैं। ये कार जिससे हम रोज सफर करते हैं। ये देखो बच्चों, बस। बस को हिंदी में बस कहते हैं। बस में एक साथ बहुत लोग सफर करते हैं। ये देखो बच्चों, ट्रक। ट्रक को हिंदी में ट्रक कहते हैं। ट्रक भारी सामान ढोने के काम आता है। ये देखो बच्चों, बाइसाइकिल। बाइसाइकिल को हिंदी में साइकिल कहते हैं। साइकिल चलाने और हेल्दी और मजेदार है। ये देखो बच्चों, मोटरसाइकिल। इसे हिंदी में मोटरसाइकिल कहते हैं। मोटरसाइकिल तेज और स्टाइलिश होता है। ये देखो बच्चों, स्कूटर। स्कूटर को हिंदी में स्कूटर कहते हैं। स्कूटर चलाना आसान होता है। ये देखो बच्चों, ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा को हिंदी में ऑटो रिक्शा कहते हैं। ऑटो शहर में छोटी दूरी के लिए बेस्ट है। ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ट्रैक्टर खेतों में काम आता है। ये देखो बच्चों, ट्रेन। ट्रेन को हिंदी में ट्रेन कहते हैं। ट्रेन लंबी दूरी तय करता है बच्चों। ये देखो बच्चों, मेट्रो। मेट्रो को हिंदी में मेट्रो कहते हैं। मेट्रो शहर में तेज और आरामदार सफर देता है। ये देखो बच्चों, एरोप्लेन। एरोप्लेन को हिंदी में हवाई जहाज कहते हैं। हवाई जहाज आसमान में उड़ता है। ये देखो बच्चों, हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर को हिंदी में हेलीकॉप्टर कहते हैं। हेलीकॉप्टर ऊपर ही मंडराता है। ये देखो बच्चों, बोट। बोट को हिंदी में नाव कहते हैं। नाव पानी में चलता है। ये देखो बच्चों, सीप। सीप को हिंदी में जहाज कहते हैं। बड़ा जहाज समुद्र में चलता है। ये देखो बच्चों, वेन। वेन को हिंदी में वेन कहते हैं। वेन में सामान ले जाते हैं। ये देखो बच्चों, जीप। जीप को हिंदी में जीप कहते हैं। जीप खराब रास्तों पर भी आसानी से चलता है। ये देखो बच्चों, एम्बुलेंस। एम्बुलेंस को हिंदी में एम्बुलेंस कहते हैं। एम्बुलेंस मरीजों को अस्पताल ले जाता है। ये देखो बच्चों, फायर ट्रक। फायर ट्रक को हिंदी में फायर ट्रक कहते हैं। फायर ट्रक आग बुझाने आता है। ये देखो बच्चों, पुलिस कार। पुलिस कार को हिंदी में पुलिस कार कहते हैं। पुलिस कार हमारी सुरक्षा करता है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। बुलडोजर मिट्टी और पत्थर हटाता है।